लियो और डुग्गू पहाड़ी पर खड़े होते हैं। लियो, मैं भी तेरी तरह उड़ सकता हूं? डुग्गू, अरे तेरे पास तो पंख ही नहीं है, कैसे उड़ेगा तू? लियो, पंख नहीं है लेकिन हिम्मत है। लियो का एक्सपेरिमेंट। लियो पत्तों के पंख बना लेता है और पहाड़ी से कूद जाता है। डुग्गू घबरा कर देखता है। डुग्गू, अरे ये क्या कर दिया इसने? लियो हवा में 2 सेकंड टिकता है, फिर सीधा नीचे गिरता है। डुग्गू उड़कर लियो को बचा लेता है। डुग्गू हंसते हुए, क्या हुआ बच्चू? उड़ गई हिम्मत, अब उड़ना छोड़ या फिर पैराशूट ले आ। लियो हंसते हुए, अगली बार हेलीकॉप्टर बनाऊंगा, फिर तुझे भी उड़ाऊंगा। हर सपने को पूरा करने के लिए सही तरीका चाहिए।